सामने तो बहुत सारा पैसा गिरा है। चलो मैं पैसे उठा लेती हूँ। लड़की अगर उस कार वाले भाई का पैसा लेकर भाग जाएगी तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं। चलो लकड़ी को उठा लेता हूँ, आज इसी लकड़ी से लड़की को मारूंगा। रुको, अगर ये सामने वाली लड़की पैसा लेकर भाग गई ना तो इस वीडियो को कोई भी सब्सक्राइब नहीं करेगा, और अगर ये ईमानदारी से पैसा लौटा दे तभी सब लोग सब्सक्राइब करके जाना। भाई साहब तो कार के बाहर ही सो गए। चलो मैं भाई साहब को अंदर सुला देती हूँ और उनके पैसे को सही सलामत करके रख देती हूँ। दोस्तों मैंने अपनी ईमानदारी का प्रूफ दे दिया है, अब आपकी बारी है। प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब कर दो ना।